हेलो फ्रेंड्स, DR.R के टॉक्स के इस एपिसोड में आपका स्वागत है। जैसा कि आपको विदित है, पाचन पर हमारी सीरीज चल रही है। तो इस सीरीज की इस वीडियो में अपन जानेंगे एक बहुत ही कॉमन लक्षण जिसको हमारे बहुत सारे दोस्तों ने जानना चाहा है, वो है ज़्यादा डकार आना या बेल्चिंग या इरेक्टेशन। तो इस वीडियो में अपन जानेंगे कि डकार आना क्या खराब चीज़ है या ज़्यादा आती है तो उसका क्या उपाय। बेल्चिंग या डकार आना शरीर की एक नॉर्मल प्रोसेस है, एक नॉर्मल प्रक्रिया है। लेकिन ये डकार आना मान लो बहुत लंबे समय तक आती है, लगातार आती रहती हैं, जैसे 1 मिनट में 20 बार, इतनी ज़्यादा आती हैं और साथ में कोई लक्षण और मौजूद है डकार के साथ में, तो वो एक परेशानी का कारण होता है। जैसे पेट में दर्द होना, साथ में डकार की उल्टी आना, उल्टी का मन होना, लैट्रिन में खून आना, पेट में अफरा आना, वजन का कम होना, पीलिया का होना। अगर ऐसे कोई लक्षण साथ में रहते हैं तो वो एक खराब बीमारी की तरफ संकेत देता है। क्या होता है, डकार में क्या परेशानी होती है? तो सबसे पहले जो हवा है या एयर है वो हमारे पेट के अंदर पहुंच जाती है या पेट में ज़्यादा बनती है। फिर अपना स्टोमक है वो फूल जाता है एक तरह से। उससे क्या होता है, जो ईसोफेगस का लोअर स्फिंक्टर है वो रिलैक्स हो जाता है और वो गैस जो पेट में बन रही है वो मुंह से बाहर आती है। उसी को अपन कहते हैं डकार या बेल्चिंग। तो अपन सबसे पहले जानेंगे क्या कारण होते हैं डकार ज़्यादा आने के। तो इसके 3 मुख्य कारण हैं जिससे डकार अपन को ज़्यादा आती है। मतलब कभी कभार आना तो बीमारी नहीं है, लेकिन बहुत ज़्यादा आती है, लगातार आती हैं, तो उसके 3 बड़े कारण हैं। तो पहला कारण है कि अपन मान लो खाने के साथ में अपने पेट के अंदर ज़्यादा हवा पहुंचा देते हैं, एयर अगर पेट में ज़्यादा पहुंच जाती है। दूसरी परेशानी है कि मान लो गैस या पेट में एयर है वो ज़्यादा बन रही है, तो इन दोनों परेशानी में ही बहुत ज़्यादा डकार आने लगती है। क्या कारण है इसका, क्या परेशानी होती है? पेट में हवा है वो कब ज़्यादा पहुंचती है? तो पहली बात, अपन जल्दी जल्दी खाना खाते हैं, जल्दी जल्दी कोई चीज़ पीते हैं, खाने को बिना चबाए खाते हैं, च्युइंगम ज़्यादा देर तक चूसते हैं, या स्ट्रॉ से कोई चीज़ पीते हैं, जैसे छाछ है, जूस है, रस है, या कार्बोनेटेड ड्रिंक है, कोल्ड ड्रिंक है, ज़्यादा स्ट्रॉ से पीते हैं, तो अभी पेट में पीने के साथ में हवा ज़्यादा पहुंच जाती है। या कुछ सब्जी भी है, उनसे भी पेट में ज़्यादा गैस बनती है, जैसे गोभी है, टमाटर है, मूली है, प्याज है और दाल है। तो इस तरह की कुछ सब्जी हैं जो अगर बहुत ज़्यादा मात्रा में खाते हैं तो भी वो गैस ज़्यादा बनाती है। फिर उसके बाद कुछ बीमारी है पेट की, उनसे भी गैस ज़्यादा बनने लगती है। उनमें 2 खास परेशानी है, वो है फंक्शनल डिस्पेप्सिया या पेट में अपच होना, फंक्शनल डिस्पेप्सिया, और दूसरी परेशानी है रिफ्लेक्स डिजीज, जिसको अपन कहते हैं गार्डन। मतलब एसिड उल्टा आता है पेट पेट में से मुंह को एसिड आता है, उसको कहते हैं रिफ्लेक्स डिजीज। उसके साथ में और भी बीमारी है, पर वो ज़्यादातर उनकी मात्रा कम रहती है। तो उसमें एसिड पेप्टिक डिजीज, या पेट में या मतलब पेट में छाले होना, एक तरह से पेप्टिक डिजीज है। फिर उसके बाद में गाल ब्लैडर की डिजीज है, चाहे पित्त की थैली में पथरी हो जाए या गाल ब्लैडर में कोई और बीमारी हो जाए। फिर उसके बाद में लैक्टोज इंटॉलरेंस है, किसी को दूध से अपच हो जाए, या किसी को IBS हो जाए, या बहुत रेयर से रेयरेस्ट हो जाए वो है पेट के अंदर कैंसर हो जाए। ऐसी बीमारियों में भी लगातार या बहुत लंबे समय तक, या अपन ने 1 मिनट में 20 बार, ऐसे भी डकार आ सकते हैं। तीसरा सबसे जो मोस्ट इम्पोर्टेंट कारण है वो है साइकोलॉजिकल कारण। किसी वजह से आदमी टेंशन में पहुंच जाए, तनाव ज़्यादा हो जाए, न्यूरोसिस हो जाए, साइकोसिस हो जाए, डिप्रेशन हो जाए, या कोई साइकेट्रिक परेशानी हो जाए, तो ऐसे मरीजों को भी डकार ज़्यादा आती है। अब अपन जानेंगे, मान लो ज़्यादा डकार बनती हैं, आती हैं, तो उसका क्या उपाय उसका हो सकता है। तो कारण में ही इसका उपाय छुपा हुआ है। तो सबसे पहले अपन को खाने को धीरे धीरे खाना है, चबा चबा के खाना है। पीने वाली चीज़ है उसको जल्दी जल्दी
नहीं पीना है, स्ट्रॉ का इस्तेमाल कम करना है, कार्बन ड्रिंक है वो कम पीने हैं क्योंकि उसमें हवा मिली हुई है। फिर उसके बाद में स्मोकिंग, जो खास चीज़ है ये स्मोकिंग, स्मोकिंग कम करनी है। एल्कोहलिक ड्रिंक है और यह बहुत स्पाइसी खाना है। या अपन ने कुछ सब्जी बताई थी, जैसे बहुत ज़्यादा मूली, बहुत ज़्यादा प्याज या बहुत ज़्यादा गोभी, ऐसा खाना खाने से या दाल ज़्यादा खाने से भी गैस ज़्यादा बनती है, तो उनको भी अपन को अवॉइड करना है। फिर दवाइयाँ, खास तौर से जो एंटासिड है या फिर जो एसिड को कम करने वाली दवाइयाँ, जैसे पेंटाप्राजोल है, ओमेप्राजोल है या रेनिटिडिन है, जो एसिड सिक्रीशन को कम करती है। ऐसी तरह की दवाइयाँ उसको ठीक करने में, ज़्यादा डकार को ठीक करने में मदद करती है। फिर उसके बाद स्पेसिफिक जो बीमारी है, तो उन्हें अपन ने जान ही दिया था। मान लो किसी को गलब्लैडर की बीमारी, तो उसका उसके हिसाब से इलाज है। पेप्टिक अल्सर है तो उसके हिसाब से अलग इलाज है। लैक्टोज इंटॉलरेंस है तो अलग इलाज है। मान लो कैंसर है तो उसका अलग इलाज है। तो ऐसा करके अपन ने एक बहुत ही कॉमन लक्षण के बारे में जाना है, जो एक तरह से अकेले मान लो होता है तो कोई बीमारी का लक्षण नहीं होता है, लेकिन डकार आने के साथ में और पेट की परेशानी जुड़ी होती है तो वो बीमारी का सूचक होता है। थैंक यू वेरी मच। चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू।